तो दोस्तों ये है खाली डिब्बा। इस डिब्बे के पीछे से हमें इसको काट देना, जिससे हमारा फैन पीछे से हवा खींचेगा। अगर हम इसको काटेंगे नहीं तो हमारा फैन हवा नहीं खींचेगा और हमें हवा नहीं लगेगी। तो हमें पीछे पहले लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, फिर हमें इसको काट देंगे। हमने काट लिया है इसे। अब हम अपने फैन को इसमें लगा देंगे। ये हमारी 12 वोल्ट एसी मोटर है जो हम इस प्लाईवुड पे जोड़ देंगे। इसे हम अच्छे से टाइट करके लगा देंगे। दोनों साइड नट लगे हुए हैं इसमें। अब हमें इस मोटर को इस बॉक्स में चिपका देना है ग्लू स्टिक से। अच्छे से इसे सेंटर में एडजस्ट कर देते हैं और अब हम इसे ग्लू स्टिक से चिपका देंगे। प्लीज़ वीडियो को आखिर तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब हम इसमें वायर जोड़ देंगे जिससे हम सप्लाई देंगे फैन को चलने के लिए। और इस पे टेप लगा देंगे, अच्छे से टेप लगा दें इस पे ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो। और हम इस वाइट वायर को काट देंगे जिसमें हम स्विच लगाएंगे, ऑन ऑफ स्विच। ये हमारा ऑन ऑफ स्विच जो कि मैंने पहले से इस कार्डबोर्ड में लगा के रखा है, हम इसे जोड़ देते हैं। एक वायर ऊपर जोड़ी और दूसरी नीचे जुड़ी है। इसे भी हम ग्लू स्टिक से चिपका देंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इस कार्डबोर्ड को भी हम अच्छे से चिपका देंगे ग्लू स्टिक से ताकि ये मजबूती से चिपक जाए। साइड में एक्स्ट्रा ग्लू स्टिक लगा देते हैं हम ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। सारी तरफ हमने ग्लू स्टिक लगा दी है अच्छे से। और हमें इस कार्डबोर्ड में एक होल करना है जिससे ये मेन वायर हम बाहर निकाल लेंगे सप्लाई देने के लिए। तो मैं स्क्रू ड्राइवर से इसमें होल कर देता हूँ। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को आखिर तक देखें। अब हम इस वायर को होल के अंदर से निकाल देंगे बाहर। और यहाँ पर भी ग्लू स्टिक लगा देंगे। और ये जाली है, आप बाहर से ले सकते हैं हार्डवेयर की दुकान से। मैंने पहले से बना दी थी इसके हिसाब से। आप इस जाली को बाहर हार्डवेयर की दुकान से खरीद सकते हैं। इसके अलग अलग साइजेस आते हैं। इस जाली को भी हम ग्लू स्टिक से चिपका देंगे ताकि ये बाहर नहीं निकले। हम इसे अच्छे से चिपका देंगे इस पर।
अभी हमारा फ़ैन रेडी हो चुका है। अब हम इसे टेस्ट करते हैं। तो इसे बैटरी से ब्रेक कनेक्शन कर देते हैं इसके और फ़ैन को ऑन करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आप आगे आने वाली हर वीडियो देख पाएँ। हमारा फ़ैन चल गया और इसकी हवा एकदम तेज़ आ रही है। आप इसकी हवा की आवाज़ सुन सकते हैं। आप इसकी हवा की आवाज़ सुन सकते हैं कितनी तेज़ आ रही है। और ये देखिए ये प्लास्टिक पॉलीथीन कैसे उड़ रही है।